Hello everyone, myself Sagar Anand, Faculty of Physics at Momentum Chhatra Singh Chowk, Gorakhpur. Today we are going to discuss this MStar paper which was held on 19th of December 2021. I am discussing the physics part. The question number 1 was, some mustard oil is kept in a beaker, it will exert pressure downward, sideways, upwards and the last option is in all directions. So we know that the liquid mein pressure hota hai, wo har ek direction mein kya hota hai? Equal hota hai. So correct option is okay. Second question was, which of the following scientists gave the idea of the existence of gravitational force? Gravitational force ka idea kisne diya? Newton saab ne, jinke sar pe kya gira tha? Apple. Okay. Third question, a person has applied some mustard oil on his hands. Which of the following objects will become most difficult for him to hold on his hand? Glass tumbler. Agar friction reduce ho gaya, hai na, by applying the oil, to obviously baat hai, kisko pakadna sabse tough kaam hai? Glass ko, theek hai? Question number 4, which of the following should be used to reduce friction on a carom board? A dry lubricant. Kya carom board par aap lubricating oil to nahi laga sakte? Grease nahi laga sakte? Ball bearing to nahi waisi lagai ja sakti? To dry lubricant like powder hum lagate. ठीक है. क्वेश्चन नंबर 5, द साइज ऑफ द प्यूपिल ऑफ द आई इज एडजस्टेड बाय आयरिस. फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन, ह्यूमन आई अगर आप पढ़ें तो. अगला सवाल, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ पार्ट ऑफ ह्यूमन आई? ऑडिटरी नर्व. ठीक है, रेटिना होता है, ऑप्टिक नर्व होती, सिलियरी मसल्स होती. ठीक है, द लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन फॉर अ यंग अडल्ट with normal vision is about. Least distance of clear vision is what? 25 centimeter. Yeh bhi fact-based question hai human eye ka. Question number 8, the deficiency of one of the following in the diet of a person for a long time can lead to a disease called night blindness. This one is, kis vitamin ki kami se night blindness hoti hai? Ratondhi, vitamin A. Theek hai? Moving on to the next question. One of the following is not used for electroplating metal articles. This one is sodium. Question number 10. The device which can be used to detect very small current flowing in an electric circuit is LED. Okay. So this was the physics part. Now I'll call Pankaj sir to discuss the chemistry part. Thank you. Hello everyone. Myself Pankaj Pandey. अभी हम लोग डिस्कस करेंगे केमिस्ट्री के पार्ट का. केमिस्ट्री का क्वेश्चन काफी इजी था. देखिएगा, इसमें लिखा है द कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ पोल्यूटेड एयर इट्स विच कंट्रीब्यूट इन एसिड रेन. अब एसिड रेन क्या होती है? एसिड रेन क्या होता है कि जब सल्फर डाइऑक्साइड होता है, इसका आंसर तो SO2 है, कैसे है वो मैं बता दे रहा हूँ. सल्फर डाइऑक्साइड होता है जब लिब्रेट होता है, O2 के साथ जब कंबाइन होता है तो ये बनाता है SO3. ठीक है, और आपको पता है गैस है तो ऊपर उठेगी, तो जब SO3 जब कंबाइन होता है वाटर के साथ तो ये बनाता है H2SO4. तो नेचर में, एनवायरनमेंट में ऊपर क्या बन जाता है? एसिड. तो जब एसिड अगर ऊपर बन गया है तो एसिड किसकी वजह से बना है? SO2 की वजह से. अगर एसिड बन गया है तो ये क्या हो जाएगा फिर हम लोग का? एसिड रेन. तो एसिड रेन के लिए कौन सी गैस रिस्पॉन्सिबल है? तो हमारे पास आ जाएगा क्या? सल्फर डाइऑक्साइड. ठीक है, इजी सा क्वेश्चन था. क्लियर है, बहुत बार पूछा जाता है आप लोगों से. इन तीनों में देखिए, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन तो हमारे एनवायरनमेंट में है तो ये दोनों तो ऑप्शन जा भी नहीं सकते थे. आर्गन एक नोबल गैस है, थोड़ा बहुत आपको ये बात पता होगी. नेक्स्ट है, ड्रिंकिंग वाटर कैन बी मेड एब्सोल्यूट सेफ बाय एडिंग सम, आपको पता है, क्लोरीन टेबलेट. ठीक है, बोलते हैं क्या कि पानी में हमने क्या मिला दिया है? क्लोरीन. ठीक है, तो वो पीने के लिए क्या हो जाएगा? हमारे लिए अच्छा हो जाएगा. नेक्स्ट है क्वेश्चन, Which of the following is usually not a water pollutant? Water pollutant का मतलब क्या होता है? जो water में pollution create करे. बाकी option आप लोग देखेंगे, जैसे मान लीजिए sewage है. Sewage क्या है कि जो भी आप लोग के industries वगैरह या घर वगैरह से जो पानी waste में निकल रहा है तो वो तो water में ही जा रहा है, तो sewage एक cause हुआ. Fertilizers जैसे खाद वगैरह है, ये सब हम लोग मिलाते हैं तो ये भी है. पेस्टिसाइड, कीटनाशक वगैरह जो होता है, तो ये बोल रहा है कि कौन है जो नहीं है? नॉट. तो नॉट में हमारा क्या आंसर हो जाएगा? फ्लाई एस. क्लियर है ये क्वेश्चन. नेक्स्ट है,
गंगा एक्शन प्लान वॉज लॉन्च इन 1985। क्लियर है, फैक्ट बेसिस पे क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चेक करेंगे, ठीक है। यहां तक बहुत आसान क्वेश्चन थे। अब है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 में बोल रहा है आप लोगों का, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट, क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, नॉट अ कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज ऑफ आयरन। तो आयरन क्या है, आयरन है मेटल। तो मेटल की कौन कौन सी प्रॉपर्टी होती है, तो देखो मेटल की प्रॉपर, मेटल और नॉन मेटल की प्रॉपर्टी में बहुत ही बेसिक प्रॉपर्टी हमारे पास ए सी और डी, ये हमारी तो प्रॉपर्टीज है ही है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, ब्रिटलनेस, ये होगा हमारा क्या आंसर। क्लियर है, तो आयरन की प्रॉपर्टीज क्या होती है क्या नहीं होती है इस पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज मोस्ट रिएक्टिव मेटल, मोस्ट रिएक्टिव मेटल। तो रिएक्टिविटी की सीरीज होती है थोड़ी बहुत, ठीक है। सबसे ज्यादा रिएक्टिव में कौन काउंट होता है, लिथियम काउंट होता है, तो लिथियम तो हमारे ऑप्शन में है नहीं। उसके अलावा हमारे पास जो सबसे ज्यादा रिएक्टिव है उनमें कैल्शियम आता है, ठीक है। तो हमारे पास मिल गया ऑप्शन में कि सर हमारा आंसर क्या जाएगा, कैल्शियम, ठीक है। ये होते हैं, पूछा है मोस्ट रिएक्टिव, लीस्ट रिएक्टिव में कौन कौन होते हैं, तो लीस्ट रिएक्टिव आप याद रखिएगा कि जो सिल्वर होता है और गोल्ड होता है, ये लोग लीस्ट रिएक्टिव होते हैं। और लिथियम हो गया, पोटेशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, ये लोग क्या होते हैं, मोस्ट रिएक्टिव में काउंट हो गए। अच्छा, अगला क्वेश्चन देखिए, द लीस्ट रिएक्टिव मेटल अमंग द फॉलोइंग। अभी मैंने जस्ट इसी के एक्सप्लेनेशन में जो आंसर बताया है वही आंसर है, लीस्ट रिएक्टिव मेटल कौन होगा, सिल्वर, ये सिंबल है सिल्वर का, ठीक है। विच ऑफ द फॉलोइंग एलिमेंट इज मेटलॉयड, मेटलॉयड, एक मेटल होता है, एक नॉन मेटल होता है, अगले क्या होता है, मेटलॉयड। तो इसका आंसर क्या है, सिलिकॉन, ठीक है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18, द फ्लेम ऑफ ए केरोसिन ऑयल लैम्प और लालटेन जिसको बोलते हैं, इसके कितने जोन होते हैं, 3 zones, क्लियर है। अब हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 20, क्वेश्चन नंबर 20 हम लोग चेक करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 20 क्या बोला है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज मेन कॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग क्यों होता है आजकल, ये बहुत तेज टॉपिक चल रहा है इसमें, ये किसकी वजह से है, कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से, क्लियर है। तो इसका आंसर हमारे पास क्या था, उस सारे आंसर मैंने आप लोगों को बता दिए हैं, होपफुली आपके सारे क्वेश्चन सही होंगे, ठीक है। अब बायोलॉजी का पार्ट डिस्कस करेंगे डॉक्टर भूपेन सर। हेलो, माइसेल्फ भूपेन सिंह, नाउ आई विल बी डिस्कसिंग द बायो पार्ट। चलिए देखते हैं बायो में कौन कौन से क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन है, द राइजोबियम बैक्टीरिया प्रेजेंट इन द रूट नोड्यूल्स ऑफ पी प्लांट कैन फिक्स वन ऑफ द फॉलोइंग फ्रॉम द एटमॉस्फेयर, दिस वन इज, ये फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है क्योंकि हमें पता है राइजोबियम बैक्टीरिया क्या है, एक नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है, तो ऑब्वियसली क्या फिक्स कर रहा होगा एटमॉस्फेयर में से, नाइट्रोजन, और नाइट्रोजन फिक्स करके ही वो क्या बनाएगा, प्लांट को जरूरत होती है प्रोटीन बनाने की अपने लिए, तो किससे बनाएगा, नाइट्रोजन से बनाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, द प्रोसेस ऑफ रिमूविंग अनवांटेड प्लांट्स फ्रॉम अ क्रॉप फील्ड इज, पहली बात तो हम ये समझ लें कि व्हाट डू यू मीन बाय अनवांटेड प्लांट, तो अनवांटेड प्लांट्स को हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग कहते हैं वीड्स, जो मेन क्रॉप के साथ अनवांटेड प्लांट्स उग रहे हैं उनको हम क्या कह रहे हैं, वीड्स। तो ऑब्वियसली अब उनके रिमूवल को हम क्या कहेंगे, उनके रिमूवल को हम कहते हैं वीडिंग, तो आंसर क्या हो जाएगा, बी, वीडिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, द प्रोसेस ऑफ सप्लाइंग वाटर टू क्रॉप प्लांट्स इन द फील्ड इज कॉल्ड, ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन है, फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, उसको हम क्या कहते हैं, इरिगेशन कहते हैं, आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग डिजीज इज नॉट कॉज बाय अ बैक्टीरिया, बैक्टीरिया से कौन सा डिजीज कॉज नहीं होता है, तो हम दो तरीके से क्वेश्चन कर सकते हैं, अगर हमको पता है कि ये इसमें जो डिजीज कॉज, जो डिजीजेस हैं उसमें उनके कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या है, तो अगर हमको पता है कि मीजल वायरस होता है तो हम तुरंत लगा देंगे, कह देंगे कि हाँ भाई ये बैक्टीरिया से नहीं होता बल्कि किससे होता है, वायरस से होता है, या हमको ये पता हो कि बैक्टीरिया से कौन कौन से डिजीज होते हैं, जैसे कि कॉलेरा, ये बैक्टीरिया से होता है, किस बैक्टीरिया से होता है, विब्रियो कॉलेरी से होता है, टाइफाइड, टाइफाइड किससे होता है, बैक्टीरिया से, नाम है सल्मोनेला टाइफी, और ट्यूबरक्लोसिस भी बैक्टीरिया से होता है जिसका नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। चलिए आगे बढ़ते हैं, कह रहा है द पैरासाइट कॉल्ड प्लाज्मोडियम कॉजेज अ डिजीज नोन एज, फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, मलेरिया, बहुत आसान, याद रखना है कि प्लाज्मोडियम कॉजेज मलेरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग डिजीज नॉट कॉज बाय वायरसेस, अब देखिए जैसा पहले पूछा था कि बैक्टीरिया से क्या नहीं हो रहा, यहां पे पूछ रहा है वायरस से क्या नहीं हो रहा, अभी हमने देखा
कि पहले वाले क्वेश्चन में ही कॉलेरा दिया था, और किससे हो रहा था? बैक्टीरिया से हो रहा था, विब्रियो कॉलेरी बैक्टीरिया से हो रहा था। तो मीजल किससे होता है? वायरस से। स्मॉल पॉक्स किससे होता है? वायरस से। पोलियो किससे होता है? वायरस से। बचा क्या? कॉलेरा, जो किससे हो रहा है? बैक्टीरिया से, और नाम मैंने पहले ही बताया था, विब्रियो कॉलेरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, द माइक्रो ऑर्गेनिज्म विच कैन बी रिप्रोड्यूस एंड मल्टीप्लाई ओनली इनसाइड द सेल ऑफ अदर ऑर्गेनिजम्स आर। ये फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है जिसका आंसर है वायरस, और बॉडी के बाहर वायरस बिहेव एज अ नॉन लिविंग, इसीलिए वायरस को क्या कहा जाता है? कनेक्टिंग लिंक बिटवीन लिविंग एंड नॉन लिविंग। जैसे ही वो किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर जाता है तो वो एज अ लिविंग बिहेव करने लगता है और मल्टीप्लाई करने लगता है, ठीक है? अगर वो बॉडी या ऑर्गेनिज्म के बाहर है तो इट विल बिहेव लाइक नॉन लिविंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, द नॉन लिविंग पार्ट ऑफ अ टोमेटो सेल इज इट्स, ठीक है? अब कह रहा है कि टोमेटो का नॉन लिविंग पार्ट क्या होगा सेल का? तो कह रहे हैं भाई टोमेटो क्या है? ऑब्वियसली प्लांट प्रोडक्ट है ना, प्लांट का क्या है? फ्रूट है। अब प्लांट सेल जो होगा, ऑब्वियसली प्लांट सेल से बना होगा टोमेटो, है ना? तो प्लांट सेल में कौन सा पार्ट नॉन लिविंग होता है? तो एक ही पार्ट नॉन लिविंग होता है प्लांट सेल में, और वो है सेल वॉल, ठीक है ना? तो प्लांट सेल हुआ टोमेटो, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखते हैं क्या है। कह रहा है विच ऑफ द फॉलोइंग आर प्रोकैरियोट्स। प्रोकैरियोट्स का मतलब होता है कि ऐसे सेल जिनके पास प्रिमिटिव टाइप ऑफ न्यूक्लियस है, और प्रिमिटिव टाइप ऑफ न्यूक्लियस का मतलब क्या है? जिसके पास वेल डिफाइंड न्यूक्लियस ना हो, यानी कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ना हो, और ऐसा किसमें होता है? सिर्फ बैक्टीरिया में। तो विच ऑफ द फॉलोइंग आर प्रोकैरियोट्स? बैक्टीरिया आर प्रोकैरियोट्स। एंड द लास्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग सेल डज नॉट हैव अ न्यूक्लियस? इट इज अ फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन कि हमें पता है कि आरबीसी इज इन्यूक्लिएटेड, जिसका मतलब है कि इनके पास न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। तो ऑब्वियसली द आंसर इज रेड ब्लड सेल। किसका? विच ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट हैव अ न्यूक्लियस। ओके, दिस वॉज द लास्ट क्वेश्चन। थैंक यू। हेलो स्टूडेंट्स, मायसेल्फ अवनीश मिश्रा, फैकल्टी ऑफ मैथमेटिक्स एट मोमेंटम छात्र संघ चौक गोरखपुर। आज हम लोग 19 दिसंबर को होने वाले एम स्टार के पेपर का मैथमेटिक्स पार्ट देखने जा रहे हैं, इसका सॉल्यूशन। सो आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 कह रहा है कि इफ वन इज एडेड टू द डेनोमिनेटर ऑफ अ फ्रैक्शन इट बिकम्स 1/2, एंड वन इज एडेड टू द न्यूमरेटर ऑफ द फ्रैक्शन बिकम्स 1, देन व्हाट इज द फ्रैक्शन। तो यहां पे देखो, आपके पास दो तरीके हैं इसको सॉल्व करने के। एक तो आप सीधे ऑप्शन से पता लगा सकते हो, दूसरा इसको सॉल्व कर सकते हो। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है तो बेहतर होगा आप ऑप्शन से ही इसको पिक कर लो। देखो पहला वाला, पहले क्या करा कि वन इज एडेड टू द डेनोमिनेटर, अगर डेनोमिनेटर में वन ऐड किया जाता है तो ये 1/2 हो जाता है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, देखो किसमें से वन ऐड करने पे डेनोमिनेटर में 1/2 हो रहा है। इसमें अगर वन ऐड करें तो 7+1 8 हो जाएगा, तो ये भी 1/2 हो जाएगा। 9+1 10, ये भी 1/2 हो जाएगा, यहाँ भी 1/2 हो जाएगा, और यहाँ 1/2 नहीं होगा, यानी ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता है। अब दूसरा देखो कौन सा सेटिस्फाई कर रहा है, दूसरा वाला। इसमें कह रहा है कि इफ वन इज एडेड टू द न्यूमरेटर, वन इज एडेड टू द न्यूमरेटर द फ्रैक्शन बिकम 1, तो किस न्यूमरेटर में 1 ऐड करने से फ्रैक्शन 1 हो जाएगा? इसमें ऐड करेंगे तो 5/7 होगा, कैंसिल आउट हो गया। इसमें ऐड करोगे तो कितना? 6/9 होगा, ये भी नहीं होगा। इसमें ऐड करेंगे तो 3/3 हो जाएगा, इसमें ऐड करेंगे तो 3/3 1 हो जाएगा, इसमें ऐड करने से होगा नहीं, ये तो पहले ही कैंसिल आउट हो चुका है। यानी ऑप्शन सी आपका राइट ऑप्शन है, ठीक है? इसको दूसरे तरीके से अगर सॉल्व करना हो तो आप मान लिया, सपोज कर लेंगे कि न्यूमरेटर क्या है, एक्स है, और डेनोमिनेटर वाई है, तो फ्रैक्शन आपका बनेगा क्या? x/y। क्वेश्चन में कह रहा है कि वन ऐड किया जाता है किसमें? डेनोमिनेटर में। तो अगर डेनोमिनेटर में ऐड करते हैं तो फ्रैक्शन 1/2, मीन्स x/y+1 जब करेंगे तो ये 1/2 हो जाएगा, ठीक है? दूसरे कंडीशन में क्या कह रहा है कि जब न्यूमरेटर में 1 ऐड करते हैं तो ये क्या बन जाता है? 1 बन जाता है। मतलब x+1 करेंगे तो ये कितना हो जाएगा? x+1/y, तो ये 1 हो जाएगा। यहां से अगर हम देखें तो y की वैल्यू जो है x+1 के इक्वल आ जाएगी, यहां से y की वैल्यू x+1 के इक्वल आ जाएगी, ठीक है? और यहां से हम क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करें, या यहां से मैं x निकालूं,
तो x इज इक्वल टू कितना आ जाएगा y माइनस वन, x की यह वैल्यू यहां पे सब्स्टिट्यूट कर दीजिए तो y माइनस वन अपॉन y प्लस वन इज इक्वल टू वन अपॉन टू, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे 2y माइनस टू इक्वल टू y प्लस वन, ठीक है, इसको इधर लाएंगे तो आपका 2y और ये उधर जाएगा कितना हो जाएगा 3, 2y इज इक्वल टू कितना हो जाएगा 2 प्लस वन 3, 2y नहीं यहाँ सिर्फ y होगा तो y इक्वल टू 3 आ जाएगा, मतलब डेनोमिनेटर 3 आ गया, डेनोमिनेटर 3 देखो किस में है, डेनोमिनेटर 3 c में है, बस आगे सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है, तो आप दोनों तरीके से जो सूटेबल हो कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन 31 देखिए, 31 में कह रहे हैं द वैल्यू ऑफ दिस, तो इसको जब ऐड करना है तो सबसे नीचे से ऐड करना शुरू करो, सबसे नीचे वाले फ्रैक्शन की अगर मैं बात करूं 1 प्लस 1 अपॉन 1 एंड प्लस 1 अपॉन कितना 1 1 2 1 हुआ फिर तीसरा, फिर नीचे 1 प्लस 1 बाई 9 है तो इसको ऐड करोगे तो 9 1 जा 9 और 1 10, 10 अपॉन 9 हो जाएगा, कितना हो जाएगा 1 अपॉन 10 बाई 9, या इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो 1 प्लस 1 अपॉन 1 प्लस ये 9 ऊपर चला जाएगा 10 नीचे आ जाएगा तो 9 बाई 10 हो जाएगा, फिर एलसीएम ले लेंगे नीचे तो 10 1 जा 10 और 1 10 और 9 19 हो जाएगा तो 1 प्लस 1 अपॉन 19 बाई 10, ये फिर से रेसिप्रोकल हो जाएगा तो 1 प्लस 10 अपॉन 19, एलसीएम ले लेंगे फिर से 19 1 जा 19 और प्लस 10 अपॉन 19 मीन्स 29 अपॉन 19, ये हो जाएगा आपका इसका आंसर, ठीक है, 29 अपॉन 19 ए इज द राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, क्लियर। लेट अस सी नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए क्या है, इसकी वैल्यू निकालनी है ये स्क्वायर रूट में, तो सबसे अंदर देखो, सबसे अंदर वाला स्क्वायर रूट पकड़ो, सबसे अंदर वाला है 12 का स्क्वायर, तो आपको मिलेगा कितना 248 प्लस 52 एंड प्लस 144 का कितना हो जाएगा 12, अब 52 में 12 ऐड करेंगे तो आपको कितना मिलेगा जी 248 एज इट इज रहा प्लस स्क्वायर रूट में 12 और ये 64 हो जाएगा, ये दोनों ऐड करेंगे, ठीक है, 64 का स्क्वायर रूट कितना होता है 8, 248 प्लस 8 फिर से ये ऐड कर लेंगे तो कितना हो जाएगा 256 और 256 स्क्वायर रूट होता है 16 का, सो राइट ऑप्शन इज बी फॉर दिस क्वेश्चन, क्लियर। तीसरा देखो 34 क्या कहना चाह रहा है, 34 में 0.0009 की वैल्यू, तो सबको पता है 9 का स्क्वायर रूट 3 होता है, होता है, यहाँ पे कितने डिजिट पे डेसिमल लगा है 2 2 4, चार डिजिट पर अगर डेसिमल है तो स्क्वायर रूट लेंगे तो दो डिजिट पे डेसिमल लग जाएगा मीन्स 0.03, इसका आंसर 0.03 हो जाएगा जो कि बी ऑप्शन सही है आपका, क्लियर। अगला क्वेश्चन देखिए इसका 35 में क्या कह रहा है, 243 के पावर माइनस 4/5, अगर आपको याद होगा तो 243 जो होता है 3 के पावर कितना करने पे आता है, और ये 243 किसका स्क्वायर होता है, आप अगर 243 का फैक्टर करेंगे तो आपको मिलेगा 3 से डिवाइड करिए 3 8 जा 3 1 जा 3 से करेंगे 27 फिर 3 से करेंगे 9 3 से 3 जा 3 से 1 टाइम 1 2 3 4 5, तो ये 3 के पावर 5 की वैल्यू होती है, इसको आपने लिखा 3 के पावर 5 और होल अपॉन माइनस 4/5 है, इसको अलग अलग कर लेते हैं, ठीक। नीचे आ जाओ 32 को 2 के पावर 5 लिखते हैं, 2 के पावर 5 और इसके भी पावर माइनस 4/5, पावर पावर का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 5 से 5 कैंसिल आउट, यहाँ भी 5 से 5 कैंसिल आउट, ऊपर मिलेगा आपको 3 के पावर माइनस 4 अपॉन 2 के पावर माइनस 4, माइनस 4 है, आप रेसिप्रोकल कर लेंगे तो ये जो है आपका माइनस खत्म हो जाएगा, तो 2 के पावर इसको ऊपर ले जाओगे तो प्लस 4 हो जाएगा, इसको डिनोमिनेटर में लाओगे तो माइनस का ये भी प्लस 4 हो जाएगा, 2 के पावर 4 मतलब 16, 3 के पावर 4 मतलब 81, तो आंसर हो जाएगा 16 अपॉन 81, ऑप्शन बी 16 अपॉन 81।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 36 देखिए, क्वेश्चन नंबर 36 में आपको एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। यहां पे दिया है 2 to the power x minus 1 plus 2 to the power x plus 1 is equal to 320। इसमें से x की वैल्यू क्या होगी? ठीक है, तो यहां पे आप इंडेक्स और पावर और एक्सपोनेंट का रूल अगर लगाएं तो इसको मैं लिख सकता हूं 2 to the power x minus 1 plus 2 to the power x into 2 to the power plus 1 is equal to 320। ठीक है, इसको थोड़ा सा और अगर सॉल्व करो, ये 2 to the power minus 1 ऊपर है, अगर डिनोमिनेटर में लाएंगे तो प्लस 1 हो जाएगा, तो 2 to the power x upon 2 plus 2 to the power x into 2 is equal to 320। एलसीएम ले लीजिए तो 2 to the power x plus, एलसीएम लेंगे तो नीचे 2 हो जाएगा। ठीक, और यहां पे ये 2 to the power x है और एक 2 से और मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि इसके नीचे नहीं है, तो ये 2 to the power 2 मतलब 4 हो जाएगा, इज इक्वल टू 320। इस 2 को भी उधर भेज दीजिए, ये 4 times 2 to the power x plus 2 to the power x 5 times 2 to the power x ऊपर हो गया, 5 times 2 to the power x इज इक्वल टू, ये 2 उधर मल्टीप्लाई कर लेंगे तो कितना हो जाएगा 640। 5 से इसको डिवाइड करिए, 2 to the power x को 5 से डिवाइड करिए, 640/5, सो आपको मिलेगा 2 to the power x is equal to 5 1 जा 5, 5 2 जा 10, और यहां पे बचेगा 4 5 8 जा 40। और 128 को 2 का फैक्टर अगर करोगे, इसका फैक्टर, तो आपको मिलेगा 2 to the power कितना, 2 2 जा 4 2 जा 8 2 जा 16 2 जा 32 2 जा 64 2 जा 128, 7 times। तो यहां पे आपका मिल जाएगा कितना, 7 times, तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 7। यहां से कंपेयर कर लेंगे पावर को तो x इज इक्वल टू आपको 7 मिल जाएगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 37, यहां पे गिवन है √3 to the power 5 into 9 to the power 2 is equal to 3 to the power alpha और √3। मुझे अल्फा की वैल्यू फाइंड करनी है, मैं क्या करता हूं, ये इसको यहीं रहने देता, इसको इधर ट्रांसफर कर लेता हूं, तो √3 to the power 5 into 9 to the power 2 upon 3 under root 3 is equal to 3 to the power alpha। अब अल्फा की वैल्यू तभी निकल पाएगी जब इधर वाला सारा जो है 3 के फॉर्म में होगा, 3 के पावर के फॉर्म में। तो यहां पे देखो, यहां 3 root 3 के 5 पावर है, यहां पे एक पावर, ये कैंसिल हो जाएगा, यहां 4 टाइम root 3 बचेगा, तो ये बना आपका 3 के पावर root 3 के पावर 4 और इंटू 9 को हम लिख सकते हैं 3 का स्क्वायर, और स्क्वायर पहले से है तो 3 के पावर 4 हो जाएगा, अपॉन 3 इज इक्वल टू 3 के पावर अल्फा। ठीक है, यहां पे ये रूट 3 के पावर 4 करेंगे तो यहां पे रूट का मतलब पावर 1/2 होता है, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहां 3 के पावर 2 बचेगा। ठीक है, और 3 के पावर 4 अपॉन 3 के पावर 1 इक्वल टू 3 के पावर अल्फा। यहां से 4 और 2 कितना हो जाएगा, 3 के पावर 6, उसमें से एक कम हो जाएगा नीचे वाला, तो आपको मिलेगा 3 के पावर 5 इक्वल टू 3 के पावर अल्फा। पावर को कंपेयर कर लेंगे तो आपको अल्फा की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, 5। डी इज द राइट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन। क्लियर, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 38। इन क्वेश्चन नंबर 38 इट इज सेइंग दैट ए रेशियो बी 3/4 है। रेशियो का मतलब ए अपॉन बी, ये है आपका 3/4, बी अपॉन सी 5/6 है, बी अपॉन सी 5/6 है, और सी अपॉन डी कितना है, सी अपॉन डी जो है वो है आपका 11/9। आपको फाइंड क्या करना है, ए और डी का रेशियो, आपको ए और डी का रेशियो फाइंड करना है, तो ए और डी का रेशियो फाइंड करेंगे मतलब सब में एक रिलेशन आपको बनाना पड़ेगा। तो देखो, अगर मैं पहले इन दोनों से
ए बी सी का रेशियो निकालना चाहूं तो मेरे को क्या मिलेगा? यहां देखो, यहां बी बी है, यहां बी बी है, तो ये बी वाले को बराबर करो, ये फोर है, ये फाइव है, तो इन दोनों का एलसीएम कितना होता है? 20। तो इसका भी, ये इसका डेनोमिनेटर 20 बनाना, इसका न्यूमरेटर 20 बनाना है। तो यहां 20 बनाने के लिए 5 से मल्टीप्लाई करोगे, ए बाई बी इक्वल टू आपको मिलेगा 5 3 जा 15 अपॉन 5 4 जा 20। यहां बी बाई सी 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तब ऊपर वाला 20 बनेगा, तो बी बाई सी इक्वल टू आपको मिलेगा 20 अपॉन 4 से किया तो ये हो गया 24। क्लियर? अब यहां पर आप ए रेशियो बी रेशियो सी अगर निकालें, ए बी सी का रेशियो, तो मिलेगा 15:20:24। ठीक है, अब यहां से हम अगर देखें ए और सी का रेशियो कितना मिल जाएगा यहां से, इस वाले से, इस वाले से ए रेशियो सी अगर मैं देखूं तो 15:24 मिल जाएगा यहां से। ठीक है, तो ए बाई सी है आपका 15/24 और यहां से सी बाई डी जो है वो कितना है 11/9। मुझे फिर यहां पर सी वाले को बराबर करना पड़ेगा क्योंकि यहां नी सी नीचे है, यहां पर सी ऊपर है, तो 24 और 11 का एलसीएम लेना है, तो 24 और 11 का एलसीएम इन दोनों के प्रोडक्ट के बराबर हो जाएगा। मतलब इसमें ऊपर नीचे मैं मल्टीप्लाई करूंगा 11 से, तो 11 15 जा 11 5 जा 55 11 1 जा 11 और 5 16 अपॉन नीचे कितना हो जाएगा 11 4 जा 44 11 2 जा 22 और 4 26। यहां पे फिर इसको बराबर कर ले हम, ए बाई सी इक्वल टू ये आया, सी बाई डी का यहां पे 24 से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, इसमें 24 से करेंगे तो वही 264 हो जाएगा, इसमें 24 से करेंगे तो 9 4 जा 36 9 2 जा 18 और 3 21 216। तो आपने हमें क्या निकालना है, ए और डी का रेशियो, तो ए कितना है 165 है, डी कितना 216, तो ए और डी का रेशियो कितना हो जाएगा 165/216। ठीक है, ये हो जाएगा, इसको थोड़ा सा कैंसिल आउट कर लिया जाए, 3 से ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, 3 से करेंगे 3 5 जा 15 3 5 जा 15, नीचे वाला हो जाएगा 3 7 जा 3 2 जा 55/72। इसका आंसर हो जाएगा 55/72, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 39। अ मैन सेल्स टू कमोडिटीज एट द सेम प्राइस, ऑन वन ही गेन्स 20% लॉस एंड गेन 20% एंड लॉसेस 20% ऑन द अदर, देन ही गेट्स, कोई मैन जो है वो क्या करता है आपका, कोई कॉमोडिटी, दो कॉमोडिटी सेम प्राइस पे बेचता है, एक पे उसको 20% का प्रॉफिट होता है, दूसरे पे उसको लॉस होता है। तो जब प्रॉफिट लॉस का कॉन्सेप्ट होता है तो वहां पे हम एक कॉन्सेप्ट लगाते हैं, प्रॉफिट वाले को प्लस कर लेंगे 20% और लॉस वाले को माइनस कर लेंगे 20% और फिर प्लस माइनस का मल्टीप्लाई माइनस। ठीक है, तो माइनस 20/20/100 कर लेंगे, तो ये 20 से 20 ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे आपको माइनस मिलेगा 400/100, 400 में 100 से डिवाइड कर लेंगे कितना आ जाएगा 4 -4%, तो माइनस में आ रहा है तो इसका मतलब लॉस हो रहा है, तो 4% का इसको लॉस हो जाएगा, 4% का लॉस हो जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 40 नंबर क्वेश्चन। इसने बोला है कि द वैल्यू ऑफ द एक्सप्रेशन दिस फॉर एक्स इज इक्वल टू -3/4, एक्स इज इक्वल टू -3/4 के लिए इस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, तो देखिए 16 एक्स के प्लेस पे -3/4 रखा, इसका स्क्वायर किया, प्लस 24 एक्स के प्लेस पे अगेन -3/4 और फिर प्लस 9, यहां 16 3 का स्क्वायर हो जाएगा 9, 4 का स्क्वायर 16,
प्लस 24 इंटू माइनस 3/4 प्लस 9, ये 16 से 16 कैंसिल आउट हो जाएगा, 4 से कैंसिल करेंगे इसको कितने बार, 6 टाइम, तो यहां बचा 9, 6 3 जा 18, माइनस 18 और फिर प्लस 9, तो 9 प्लस 9 18 माइनस 18 आपका आंसर हो जाएगा 0. सो सी इज द राइट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन. ओके लेट अस सी नेक्स्ट क्वेश्चन 41. इसका एक्सपेंशन आपसे पूछ रहा है. सिंपल क्वेश्चन, 3x प्लस 5 के पावर 2a प्लस b के होल स्क्वायर का फॉर्मूला बताओ. होता है आपका a का स्क्वायर मतलब 3x का स्क्वायर प्लस b का स्क्वायर प्लस 2ab, 2 इंटू 3x प्लस 5 इंटू 5, तो ये आपको मिल जाएगा 9x स्क्वायर प्लस 25, फिर प्लस 2 3 जा 6 5 जा 30 प्लस 30, ये आपका आंसर हो जाएगा यहां पे x. सो ऑप्शन ढूंढ लो, 9x स्क्वायर प्लस 30x प्लस 25 इज द राइट ऑप्शन. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, एलसीएम ऑफ P to the power 3, Q to the power 4, R to the power 6. P to the power 3, Q to the power 4, R to the power 6. और अगला P to the power 6, Q to the power 2 and R to the power 4. तो आपको पता होना चाहिए कि LCM में पहले जो common होता है उसको भी लेते हैं, जो बच जाता है उसको भी लेते हैं. तो यहां देखो, अगर P की बात करो तो P में 3 तो कॉमन रहेगा, 3 और बच गया, मतलब इसमें P का LCM अगर देखें सिर्फ P क्यूब और P के पावर 6 का, तो P के पावर 6 हो जाएगा. Q की अगर बात करें तो Q के पावर 4 मैक्सिमम है, यहां 2 है, तो ये Q के पावर 4 हो जाएगा. R के पावर 6 मैक्सिमम है, तो R के पावर 6 हो जाएगा. तो LCM आपका हो जाएगा P टू दी पावर 6, Q to the power 4, R to the power 6, B is the right option for this question. Okay, let us see next question. Question number 43 में कह रहे हैं कि 2n plus 3 equal to 5, then find the value of n. 2n plus 3 is equal to 5, then n की value निकालनी है, तो 2n equal to हो जाएगा 5 minus 3, n is equal to 5 minus 3 कितना, 2 upon 2, n equal to 1 is the right option for this question. ठीक है, A is the right option. Okay, next question number 44 देखिए, what must be added to this to obtain x cube? किसी चीज में, किसी भी नंबर में क्या ऐड कर दें कि नया नंबर मिल जाए, तो नए नंबर में से पुराने वाले को घटा दीजिए, तो क्या मिलना है, x क्यूब मिलना है. इसमें से पुराना वाला घटा दीजिए, 1 माइनस x प्लस x स्क्वायर माइनस 2x क्यूब, ब्रैकेट को ओपन कर लीजिए, x क्यूब माइनस 1, माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस x, प्लस माइनस का मल्टीप्लाई माइनस x स्क्वायर, और फिर माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस 2x क्यूब. तो आपका 2x क्यूब और 1x क्यूब ऐड किया तो 3x क्यूब हो गया, माइनस x स्क्वायर हो गया, प्लस x हो गया और माइनस 1 हो गया. ठीक है, तो इसमें से जब चेक कर लीजिए कौन सा ऑप्शन सही है, x क्यूब माइनस x स्क्वायर प्लस x माइनस 1, A इज द राइट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 44 का A ऑप्शन सही होगा. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 45. द डिफरेंस इन द लोकल वैल्यू एंड फेस वैल्यू ऑफ 5 इन द न्यूमेरिकल दिस, लोकल वैल्यू और फेस वैल्यू, लोकल मतलब प्लेस वैल्यू, तो यहां पे 5 का प्लेस वैल्यू कितना होगा, 5 और इसके आगे 2 जीरो है तो 500, ये प्लेस वैल्यू या लोकल वैल्यू हो गई. फेस वैल्यू कितनी हो जाएगी, 5, इन दोनों का डिफरेंस निकालना है, तो 0 माइनस 5 कर लिया 5, 9 और 4, 495 इसका ऑप्शन हो जाएगा. ठीक है जी बच्चों, तो ये 495 हो गया इसका ऑप्शन. अगला क्वेश्चन
46. The smallest number which when subtracted from this makes it exactly divisible by 9. इसमें से सबसे छोटा क्या घटा दें कि यह 9 से डिविजिबल हो जाए? तो एक तो आप डिविजिबिलिटी रूल से कर सकते हो. डिविजिबिलिटी रूल 3 का क्या कहता है कि सारे डिजिट का सम कर लो और 9 का मल्टीपल अगर आ रहा है तो वह 3 से डिविजिबल हो जाएगा. तो 9 से डिविजिबल हो जाएगा. तो यहां पे कर लेंगे 4 प्लस 3 प्लस 0 प्लस 7 प्लस 9. सबको ऐड करेंगे 7 7 14 और 9 23 आएगा. ठीक है. अब 9 के मल्टीपल की बात करनी है तो 9 का पहला मल्टीपल 9 होता है, दूसरा कितना होता है 18. तो इस 23 में से क्या सब्ट्रैक्ट कर देंगे कि 18 आ जाएगा? 5. 23 में से 5 अगर घटा दें तो ये भी 18 आ जाएगा. 18 आएगा मतलब ये आपका डिविजिबल हो जाएगा 9 से. तो इसमें से 5 सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, ये आपका ऑप्शन हो जाएगा. या जिसको डिविजिबिलिटी रूल नहीं पता है वो सीधे इसको डिवाइड कर लो, खुद पता चल जाएगा आपको. 43079 इसको डिवाइड कर लो आप 9 से. तो 9 से डिवाइड करते जाओगे तो लास्ट में आपको रिमाइंडर 5 बच जाएगा. अगर वह 5 नहीं होता तो यह डिविजिबल हो जाता. रिमाइंडर अगर नहीं आता तो वही 5 जो है सब्ट्रैक्ट करना पड़ जाएगा इसमें से. ठीक है. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए. द स्मॉलेस्ट नंबर विच वेन सब्ट्रैक्ट, अच्छा ये हो चुका 46. 47 देखिए. What is the median of this? आपको पता है median के लिए क्या करते हैं? सबसे पहले ascending और descending order में arrange करते हैं. तो इसको ascending order में arrange करो. सबसे छोटा कितना है? 5. उसके बाद कितना है? 7. उसके बाद से कितना है? 10. उसके बाद से कितना है? 10 के बाद आपका क्या है? 17. फिर 18. और फिर 20 और फिर 25. ठीक है. इतने ही ऑब्जर्वेशन है. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7. ठीक है. ये 7 ऑब्जर्वेशन है. 7 क्या है? ऑड नंबर है. ऑड का फॉर्मूला क्या होता है? ऑड के लिए मीडियन का जो फॉर्मूला होता है आपको पता होना चाहिए, होता क्या है? n by 2 plus 1 ऑब्जर्वेशन, यही होता है. तो n कितना है? 7. सो n प्लस 1/2. ठीक है. n प्लस 1/2. तो 7 प्लस 1 8. 8 अपॉन 2 ऑब्जर्वेशन आपको निकालना है. 8 बाई 2 मतलब क्या? फोर्थ ऑब्जर्वेशन. तो इसमें काउंट कर लो फोर्थ ऑब्जर्वेशन कौन है. 1 2 3 4 17. सो ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा? ए इज द राइट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन. ओके, लेट अस सी क्वेश्चन नंबर 48. What is the mode of the observation? Mode, जिसकी frequency सबसे ज्यादा होती है वही mode होता है. तो इसमें देखो सबसे ज्यादा frequency कितनी है? 5 कितनी बार है? 1 2 3. 5 कितनी बार है? 3 बार है. 6 की बात कर ली जाए तो 6 1 2 3 4. 6 जो है वो कितनी टाइम है? 4 टाइम है. 7 की बात अगर करूं तो 1 2. 7 कितने टाइम है? 2 टाइम है. 7 के बाद फिर क्या 2 बच रहा है? 2 को देख लिया जाए तो 2 1 2 2 जो है वो 2 टाइम है. और बच गया आपका 8. 8 कितना टाइम है? 3 टाइम. 1 2 3. ठीक है. तो सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी है? 8 की फ्रीक्वेंसी 3 आ रही है. तो सबसे ज्यादा 6 की फ्रीक्वेंसी है. तो इस डेटा का मोड कितना हो जाएगा? 6 इज द राइट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं. What is the empirical relation between mode, mean and median? Mean, median, mode के बीच में एक empirical relation होता है. क्या होता है? Mode equal to 3 median minus 2 mean. Mode equal to क्या होता है? 3 median minus 2 mean. तो इसका option क्या हो जाएगा? D सही हो जाएगा. Clear है? Last question आपका 50 है, इसको देखते हैं. अर्थमेटिक मीन ऑफ फर्स्ट 5 ऑड नंबर. फर्स्ट 5 ऑड नंबर का अर्थमेटिक मीन. अर्थमेटिक मीन फर्स्ट 5. 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 प्लस 9. इसका मीन निकालना है तो 5 से डिवाइड कर लीजिए. तो कितना हो जाएगा?
9, 7, 16, 5, 21, 3, 24 over 1, 25 upon 5, मतलब 5. तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी सही हो जाएगा. ठीक है, तो ये रहा आपका सोल्यूशन. थैंक यू वेरी मच. हेलो स्टूडेंट्स, आई एम जय गौर, आई एम योर रीजनिंग एजुकेटर. आज हम डिस्कस करेंगे एम स्टार का जो मेंटल लिबर्टी का सेक्शन था उसको डिस्कस करेंगे, क्लास 8 का. तो हमारा क्वेश्चन कहाँ से स्टार्ट हुआ था, 51 से. टोटल कितने क्वेश्चन आए थे एम स्टार में रीजनिंग सेक्शन से, 10 क्वेश्चन आए थे. तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, इन विच आंसर फिगर इज द क्वेश्चन फिगर एम्बेडेड. यानी ये जो क्वेश्चन दिया हुआ है, जो क्वेश्चन गिवन है, चलिए इसको इरेज कर लेते हैं. ये जो क्वेश्चन गिवन है ये किसमें जो है एम्बेडेड है, किसमें ये छुपा हुआ है. तो बहुत सिंपली हमको दिख रहा है कि ये जो एरो है, ट्रायंगल फॉर्म है, ये डाउनवर्ड है. तो डाउनवर्ड हमें जो है एग्जैक्टली जो ये वाला हिस्सा है वो हमें केवल इसमें दिख रहा है, बाकी में तो किसी में दिख नहीं रहा है. तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, डी. यानी हम इस टोटल डायग्राम को इसमें छुपा सकते हैं, है ना, एम्बेडेड का ये मतलब हुआ. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं. क्वेश्चन नंबर 52. अच्छा, यहाँ पर भी लगभग सिमिलर क्वेश्चन है, एक प्रॉब्लम फिगर दिया हुआ है, हमें उसे कंप्लीट करना है. तो कंप्लीट हम डायग्राम में ही करेंगे. तीन ब्लॉक यहाँ पर कंप्लीट है, एक ब्लॉक हमें फाइंड करना है ऑप्शन के अकॉर्डिंग. तो हम सबसे पहले अंदर जो है एक स्क्वायर को देख रहे हैं, स्क्वायर को बनाएंगे, फिर वहां से एक लाइन इस तरीके से ड्रॉ लाइन ड्रॉ करेंगे, फिर एक सर्कल ड्रॉ हुआ है. ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग हम देखें केवल स्क्वायर और सर्कल के अकॉर्डिंग, तो बी और सी रॉन्ग हो जाएगा. क्यों, क्योंकि हमें लेफ्ट कॉर्नर पे हमें एक जो है स्क्वायर और सर्कल का एक छोटा सा हिस्सा नजर आना चाहिए, जो कि ए और बी डी दोनों में नजर आ रहा है, बी और सी में नजर नहीं आ रहा है. ठीक है, देन और सर्कल जब कंप्लीट होगा तो बाकी सारे डायग्राम्स जो है सिमिलर जो है इसके अकॉर्डिंग इस तरीके से आएंगे, जैसा कि यहां पर ये बना हुआ है. ठीक, तो हम देख रहे हैं डी और ए दोनों में ये कंप्लीटली जो है मैच कर रहा है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है. तो यहां पर या तो ए सेट हो सकता है या तो डी, दोनों ही आंसर होगा, आपने जो भी टिक किया होगा. ठीक है, दोनों ही मैंने ऑप्शन में देके रखा था, तो आपको अगर आपने ए टिक किया है तो ए सही हो जाएगा, डी टिक किया है तो डी सही हो जाएगा. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं. क्वेश्चन नंबर 53, ऑड वन आउट, हमें जो है ऑड वाला है उसको देखना है, फाइंड द ऑड वन आउट फ्रॉम द गिवन अल्टरनेटिव. तो ठीक है, ऑड क्या है, तो मैंने आपको जब भी रीजनिंग सॉल्व करना होता है हमें स्क्वायर और क्यूब हमें माइंड में रखना होता है, नंबर्स को देखने के लिए एटलीस्ट 20 तक के स्क्वायर और क्यूब याद होना चाहिए. तो 125 ये 5 का क्यूब है, 343 7 का क्यूब है, 729 9 का क्यूब है, लेकिन 516 क्या किसी का क्यूब है, नहीं है. 512 होता है, किसका क्यूब होता है, 8 का, 8 का होता है, बट यहाँ पर क्या है 516, तो डिफरेंट क्या हो गया, सी हो गया. अगले क्वेश्चन पे आएंगे, फाइंड द ऑड वन आउट फ्रॉम द गिवन अल्टरनेटिव. तो गॉट, हॉर्स, काउ और लॉयन, तो हम देख रहे हैं गॉट, हॉर्स और काउ ये डोमेस्टिक एनिमल्स होते हैं, लेकिन लॉयन डोमेस्टिक होता है क्या, घर में हम पालते हैं क्या लॉयन को, नहीं. तो डिफरेंट क्या हो जाएगा, लॉयन हो जाएगा, तो बी इज राइट आंसर. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे. ठीक है, थर्मोमीटर इज रिलेटेड टू टेम्परेचर, तो बैरोमीटर रिलेटेड टू क्वेश्चन मार्क. तो थर्मामीटर क्या करता है, टेम्परेचर को मापता है कि हमारा कितना टेम्परेचर है. ठीक है, बैरोमीटर क्या होता है, बैरोमीटर जो है प्रेशर को मेजर करता है, किसको, प्रेशर को मेजर करता है. ठीक है, हीट, वेट और वॉल्यूम को नहीं करता है, ये हमें पता होना चाहिए था. तो आंसर हो जाएगा डी. चूज द नंबर रिलेटेड टू गिवन ऑप्शन, नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें बोल रहा है कि इनका एक रिलेशन दिया है टी बाई जे का, 2 से एक्स बाई एच का रिलेशन हमें ढूंढना है. लेटर से नंबर पे जा रहे हैं हम, तो सिंपल है, टी की वैल्यू क्या होती है 20 और जे की 10. तो हम देख रहे हैं 20/10 लिखा है, 20/10 कितना होता है, ऑफकोर्स 2 होता है. सिमिलरली ऊपर x 24 है, नीचे h मतलब 8 है. जब इसको सॉल्व करेंगे तो कितने टाइम्स कैंसिल होगा, ये 3 टाइम्स होगा, मतलब बी, बी आंसर इज करेक्ट. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर देख रहे हैं हम, सीरीज दिया हुआ है, फाइंड द मिसिंग नंबर फ्रॉम द गिवन सीरीज. ठीक है, 303 और 623, जब मैं इसका डिफरेंस निकालूंगा तो हमें डिफरेंस यहां पर मिलेगा 310 का. ठीक है, तो आगे ये हो गया. नेक्स्ट जो दो नंबर्स हैं 933 और 623, इनका भी डिफरेंस कितना आएगा, आप निकाल कर देखें, आपको 310 मिलेगा, क्योंकि मैंने सॉल्व किया हुआ है, इसमें भी कितना आएगा 310 आएगा. यानी हम
310 ऐड करें तो हमें 623 मिला, अगेन हमने 310 ऐड किया तो ये मिला, अगेन 310 ऐड करेंगे तो 1243 है। अब हम 1243 में अगर 310 ऐड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, तो देख लेते हैं क्या मिलेगा, 1553, तो इट मीन सी ऑप्शन। ओनली 310 की सीरीज थी, डिफरेंस हमें निकाल कर देखना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 58, फाइंड द मिसिंग लेटर्स इन द सीरीज। सीरीज है लेकिन लेटर के फॉर्म में है, तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कितने लेटर्स हैं, चार लेटर हैं, फोर लेटर्स के सीरीज आगे यहाँ पर चल रही है। तो आइए रीड करते हैं सीरीज को, ए ए यहाँ पर देखिए ए और बी दिया हुआ है एक लेटर स्किप करके, देन सी डी दिया है, देन ई एफ दिया है, तो हम देख रहे हैं फर्स्ट एंड थर्ड नंबर पे जो लेटर्स दिया हुआ है वो सिंपल ए बी सी डी ई एफ। तो जो अगला क्वेश्चन मार्क है उसके फर्स्ट और थर्ड पे क्या आना चाहिए, ई एफ के बाद जी और एच आना चाहिए, सीरीज के अकॉर्डिंग जी और एच आना चाहिए। ऑप्शन में हम देखेंगे फर्स्ट और थर्ड में ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो जी और एच को रखा है, तो केवल डी हमें दिख रहा है, डी, तो यहीं पर आंसर मिल जाएगा। बट अगर और कंफर्म करना चाहते हैं तो हम सेकेंड एंड फोर्थ पोजिशन को भी देख सकते हैं, जेड के पहले वाई आता है, देन उसके पहले एक्स, देन डब्ल्यू, देन वी, देन यू, देन क्या होगा टी, देन एस, तो सिंपली यहां पर आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, चलिए थोड़ा सा ऊपर करते हैं क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर 59, तो इंस्ट्रक्शन पढ़ते हैं क्या बोला गया है, इन ए स्क्वायर शेप्ड ए बी सी डी पर्संस आर स्टैंडिंग एट द मिडिल ऑफ ईच साइड। यहां पर फोर साइड्स हैं, ए बी सी और डी पर्सन है जो कि मिडिल में बैठे हुए हैं, यू हैव टू बियर इन माइंड द डायरेक्शन टू बी फॉलोड एज शोन इन द फिगर। एक्चुअल में डायरेक्शन से जब हम पढ़ते हैं तो हमें वहां पर पता है कि डायरेक्शन इस तरीके से होता है, कैसे, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ये एक्चुअल डायरेक्शन होता है जब भी हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, लेकिन यहाँ पे उसको उसने चेंज किया है। क्वेश्चन पर आते हैं, इफ ए मूव्स क्लॉक वाइज, ठीक है, टू हॉल ऑफ 1/2 साइड्स। अच्छा, क्लॉक वाइज एंटी क्लॉक वाइज समझना है, बहुत सिंपल है, क्लॉक वाइज कुछ इस तरीके से होता है और एंटी क्लॉक वाइज कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है, घड़ी की दिशा में कैसे घड़ी चलती है, उसके जो हैंड्स होते हैं और ये उसके अपोजिट साइड में है, तो हम ए पर हैं और क्लॉक वाइज चलेंगे 2.5 साइड, तो हम ए से बी पर आएंगे तो ये एक हिस्सा हो गया, ठीक है, बी से सी पर गए तो सेकेंड मूवमेंट हो गया, बट अगला मूवमेंट हमें हाफ करना है, ठीक है, तो हम हाफ कहाँ पर जाएंगे, अगर एग्जैक्टली मूव करना हो तो डी पर जाते, लेकिन हाफ जाना है तो हम ए को लेकर आएंगे कहाँ पर, एस पे, तो हमारा ए आ गया एस पे, एस मतलब साउथ, एंड डी मूव्स एंटी क्लॉकवाइज। अभी मैंने आप लोग को बताया कि एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है, एंटी क्लॉकवाइज इस तरीके से मूव करेगा, ठीक है, तो चलिए उसको मूव करके देखते हैं, कितना 2.5 साइड, तो अब डी जो एंटी क्लॉकवाइज चलेगा, तो यहां पर डी के लिए पहला मूवमेंट हो गया, दूसरा मूवमेंट हो गया, और हाफ डी आकर यहां पर रुकेगा, अगर थ्री स्टेप होता तो ए पर चला जाता, हाफ है तो एन पर रुक जाएगा, तो यहां पर आ गया हमारा डी। तो हम देखेंगे ए एस के पास है और ये एन के पास है, नॉर्थ और साउथ, तो ऑप्शन में कहीं है ऐसा नॉर्थ और साउथ, तो हम देख रहे हैं यहां पे सी ऑप्शन में हमें दिख रहा है नॉर्थ और साउथ, तो यहां पर आंसर क्या बनेगा सी। ठीक है, चलिए लास्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 60, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, कोई बात नहीं सॉल्व करेंगे। डायरेक्शन सेंस का है, बाबू इज रहीम्स नेबर एंड हिज हाउस इज 200 मीटर्स अवे इन द नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन। जैसे हमने डायरेक्शन देखा, छोटा सा लॉजिक यहां पर मैं प्लस बना करके लिख देता हूं कि डायरेक्शन सेंस में जो प्लस होता है उसका मीनिंग होता है ईस्ट वेस्ट नॉर्थ एंड साउथ। ठीक है, तो हमें क्या देखना है, बाबू इज रहीम्स नेबर, बाबू रहीम का नेबर है, कहीं पर रहीम होगा, चलो यहां पर मान लेते हैं ये रहीम है, ये रहीम है, एंड हिज हाउस इज, हिज मतलब किसके बारे में बात हो रही है, बाबू के बारे में बात हो रही है, 200 मीटर अवे इन द नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन। मुझे रहीम से नॉर्थ वेस्ट जाना है, तो ये नॉर्थ है और ये वेस्ट है, नॉर्थ वेस्ट इसके ठीक मिडिल में जाएगा और यहां पर कौन रहेगा, बाबू, पर्सन का नाम क्या है, बाबू। ठीक है, सिमिलर जोसेफ इज रहीम्स नेबर एंड हिज हाउस इज लोकेटेड 200 मीटर अवे इन द साउथ वेस्ट डायरेक्शन। हमें रहीम से अब साउथ वेस्ट जाना है, तो साउथ वेस्ट ऐसे आएगा, यहां पर कौन होगा, जोसेफ होगा, शॉर्टकट में लिख लेते हैं। ठीक है, अच्छा, डिस्टेंस सब में था 200 200, हमने लाइन इक्वल लेकर चलनी है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। ठीक है, गोपाली जोसेफ नेबर एंड ही स्टेज 200 मीटर अवे इन साउथ वेस्ट। अच्छा, अब हमें
जोसेफ से जो है साउथ वेस्ट जाना है, कहाँ जाना है? देखिए गोपाल और जोसेफ का रिलेशन दिया, गोपाल को हम साउथ वेस्ट ले जाएंगे, तो भाई ये हो गया गोपाल इज जोसेफ्स नेबर एंड ही स्टे 200 मीटर अवे इन द साउथ ईस्ट, सॉरी साउथ ईस्ट है, तो साउथ ईस्ट इस तरीके से जाएगा, यहाँ पर कौन आएगा? गोपाल, ठीक है। आगे आप जब डायग्राम को आप पढ़ेंगे तो सिमिलर ये जो डायग्राम कुछ इस तरीके से बनेगा, मैं यहाँ पर ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक है। ये गोपाल है, गोपाल से हम जो है अब नॉर्थ ईस्ट में जाएंगे रॉय के लिए, कहाँ जाएंगे? नॉर्थ ईस्ट में, यहाँ पर कौन है? रॉय है, ठीक है। आप क्वेश्चन में देखेंगे आगे वही लिखा हुआ है 200 मीटर के साथ, वो नॉर्थ ईस्ट में है गोपाल से, ठीक है। पूछा क्या गया है, देन वेयर इज द पोजिशन ऑफ रॉयज हाउस इन रिलेशन टू बाबू, रॉय कहाँ पर है? हमको क्या ढूंढना है? रॉय को ढूंढना है, ठीक है। कंपेयर किससे किया गया? बाबू से। तो जहां से कंपेरिजन होता है वहां से स्टार्ट करेंगे और रॉय के घर की ओर चलेंगे, तो इस तरीके से हम पहुंचेंगे। ये लाइन जहां से निकल रही है इसका जो ओरिजिन है वो क्या हो जाएगा? ये साउथ और ये क्या है? ईस्ट। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? साउथ ईस्ट। जहां से ये लाइन निकल रही है, हम बाबू के घर से चल रहे हैं तो आंसर वहां से लेंगे, जहां पहुंच रहे हैं, जहां पहुंच रहे हैं आंसर वहां से नहीं लेना है, तो आंसर इज साउथ ईस्ट। तो भाई ऑप्शन के अकॉर्डिंग पहला ही हो जाएगा ए, ठीक है। तो ये हमारे 10 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, ठीक है। थैंक यू स्टूडेंट्स।